रूम रिवर्स से चेक कर सकते हैं। मशीन हमने रिपेयर करी है माशाल्लाह से, बेहतरीन चल रही है। आप देख सकते हैं इसकी बैल वगैरह सर्विस वगैरह करी है हमने, वही ओके चल रही है। लेकिन इसमें ऑटो फंक्शंस हैं, आप इससे अगर करेंगे तो ये 4/7 पे आके रुकेगी। माशाल्लाह देखिए कितना खूबसूरत चाइना की मशीन है ये, बहुत प्यारी मशीन है आई स्पोर्ट। जिसने भी हमसे रिपेयरिंग करवानी हो, ऑल सिंध सर्विस है, रब्ता कर सकते हैं।